का नाम है? चा लालन दिन ठीक बानी? अभी अभी तुम चाट कर देनी यार। अभी ठीक बानी? हाँ अभी ठीक बानी। कोनो दिक्कत नहीं के? ना का दिक्कत है। अच्छा, फिर जब बुलाओ तीन तब भेंट कर लेम। हाँ हाँ। कितना साल से परेशान बनी? 7 साल से। सफोकेशन बराबर रहेला? हाँ अभी आराम बुझाता? अभी आराम बुझाता है। ठीक बा। टाइमली दवा खाए कोई, परहेज करे कोई, ठीक है। ध्यान से रहे कोई, ठीक ना? ठीक है। कुछ दिन दवा चल जाई, ठीक हो जाए। ठीक है।